कहानी है सिसी की, एक हसैन और नाजों में पली शहजादी की जो सिंध के मशहूर शहर भंभूर में पैदा हुई। सिसी को एक दरवेश के कहने पर राजा ने गोद लिया था। राजा के कोई औलाद ना थी और सिसी को वो अपनी बेटी बनाकर पाला। इसकी खूबसूरती की मिसालें दी जाते हैं और वो सिर्फ हसन ही नहीं बल्कि दिल की भी पाकीज़ा थी। फनों की आमद। दूर बलूचिस्तान के इलाके कीच मकरान में एक राजा था जिसका बेटा था पनो। पनो बहादुर, खुबरो और दलेर नौजवान था। जब पनो ने सिसी की खूबसूरती के चर्चे सुने तो उसका दिल बेचैन हो गया। उसने अपना शाही लिबास उतारा और ताजर का भेस बदलकर भंभूर आ गया। मोहब्बत का आगाज। सिसी पनो की पहली मुलाकात एक इत्तेफाकिया थी, मगर इस एक नजर ने दोनों के दिलों को बांध लिया। पनो जब भंभूर पहुंचा तो सिसी के महल के सामने अपने कपड़े बेचने लगा। सिसी ने पनो को देखा तो दिल हार बैठी। आहिस्ता आहिस्ता दोनों की मुलाकातें बढ़ती गईं और फिर ये ताल्लुक एक सच्ची और गहरी मोहब्बत में बदल गया। शादी का फैसला। पुनो ने राजा से सिसी का रिश्ता मांगा, मगर राजा ने इनकार कर दिया कि वो एक ताजिर को अपनी बेटी कैसे दे सकता है। मगर जब राजा को पता चला कि पनो दरहकीकत एक शहजादा है तो वो मान गया, मगर शर्त रखी कि पनो के खानदान से भी इजाजत ली जाए। पनो की जबरदस्ती वापसी। पनो के भाई जब भंभूर पहुंचे तो उन्होंने पनो की मोहब्बत को शर्म समझा। उन्होंने चालाकी से पनो को शराब पिलाकर बेहोश किया और उसे जबरदस्ती ऊंट पर बैठाकर वापस ले गए। सिसी को जब खबर मिली तो उसने राजा के मना करने के बावजूद पनो के पीछे सहरा में अकेले जाने का फैसला किया। सिसी का सफर। रात का वो सहरा जहां दौड़ दौड़ तक पानी का नाम और निशान नहीं था, सिसी तन्हा उसमें चलती गई। उसके पांव नंगे, आंखें अश्कबार, जबान पर पनो का नाम। वो अश्क में फना हो चुकी थी। उसका यकीन था कि मोहब्बत रास्ता दिखाएगी, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। अफसोसनाक अंजाम। रेगिस्तानी की पतीरीत, प्यास, ठिकनावर तीज धूप ने आखिर सिसी के जिस्म को मिट्टी में मिला दिया। एक चट्टान के नीचे इसने दाम मांगी और चट्टान टूटकर उस पर गिर गई। उधर पनो को होश आया तो दीवानवार सिसी की तलाश में निकल खड़ा हुआ। जब वो हाउस सजगा पहुंचा जहां सिसी दफन थी, उसने अपने सीने पर हाथ रखा, उस चट्टान से लिपट गया और उसकी रूह अभी हमेशा के लिए सिसी से जा मिली। इख्तिताम। यूं सिसी और पनो की मोहब्बत रहती दुनिया के लिए एक ऐसी निशानी बन गई जिसे न वक्त मिटा सका न सहरा की रेत। ये सिर्फ एक दास्तान नहीं बल्कि एक सच है कि इश्क वो शैला है जो हर चीज को जला देता है, हत्ता के वजूद को भी।